रूमी आजा आजा रूमी आजा। भाई इधर देखिए बैठे बनता बुलाओ बाकी तेरे तो भैन समझ ही नहीं देखो क्या हाल है। अगर आप देख रहे हो तो वो रास्ता जा रहा है ऊपर, पता नहीं कैमरा में दिख रहा होगा कि नहीं, वो बर्फ़ में रास्ता जा रहा है, अभी वहाँ से होते हुए जाना है। और उस पीक के बैक साइड में गुरुद्वारा है और वहीं सरोवर है और वहीं पे लक्ष्मण जी का मंदिर है। तो चल रहे हैं अभी, बहुत टफ चढ़ाई है। ये है नीचे घांगरिया जहाँ से हमने चढ़ाई चालू करी थी और अभी हम लगभग 3 किलोमीटर आ चुके हैं और देख लीजिए कितना ऊपर आ गए हैं। और बाकी ये आसपास के नज़ारे मैं आपको 360 डिग्री व्यू दे देता हूँ। वो ध्यान कर भाई उत्थे पैर न रखो। अच्छा
ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਦੁਨਿਆਵੀ ਦਾ ਤਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਆਪ ਹੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀਆਂ ਦੇ ਗਿਆ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਗਰੀਬ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਪਾਉਂਦੇ ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜੀ ਜਾਤ ਕਰੇ ਹਮਰੀ ਬਰਿਆਈ। चेन फड़ के उतर जा, चेन फड़ के इधर तो रहे मोबाइल देख के। बाल्टियां पाला कम और फूल किला क्या कोई नहीं वाटर प्रूफ है। पाला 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 2 बाल्टी और पाला वो इधर बनी जाता है। तेरे पाप तो लगे सारे अज तिक्कर दे। हाँ जी हाँ इस टाइम सरोवर है यहाँ का जो कि पूरा बर्फ से जमा हुआ है। श्रद्धालु बस यहाँ थोड़ा थोड़ा बर्फ हटा के स्नान कर रहे हैं। सर्दी बहुत तेज है यहाँ पे। ये हाल है सरोवर के। आज 28 मई है और ये हेमकुंड साहब का सरोवर है। हाँ देखो ये देख लीजिए सरोवर। जय कर अपनी जीत, जय कर अपनी जीत, ना डरो परसों डब जाए डरो, ना डरो परसों डब जाए निश्चय कर अपनी जीत करो, निश्चय कर फुल ठीक है जी।
दिखाएं। आया हम। हाँ बर्फ सब हम चल रहे हैं लक्ष्मण जी के मंदिर पे। मंदिर तो बंद पड़ा है, आपको बाहर से दर्शन कराते हैं। यह है प्राचीनतम लक्ष्मण जी का मंदिर। ये लिखा हुआ है श्री लक्ष्मण मंदिर। जय हो भोले बाबा की जय हो। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। मौसम फ्रेंड्स ऊपर ख़राब होता जा रहा है, सो इट इज़ बेटर कि यहाँ से अब निकलते हैं। कहीं कोई स्नोफॉल वगैरह हुआ और कोई बारिश वारिश आई तो बेटर है कि निकल लें। वैसे भी इस बार नॉर्मल से ज़्यादा स्नो पड़ी है क्योंकि कुछ क्लाइमेट में चेंज आया है। जैसे मनाली में भी मई में बर्फ़ पड़ी, तो यहाँ पे भी ऑन एन एवरेज से बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ी है। तो आप देख सकते हैं ये वो सरोवर है पूरा जो इस टाइम जमा पड़ा है। ये देख लो आप, ये है वो पूरा सरोवर। और ये देखो है। हाँ होने देवा मैं तो उत्थे जाके लाऊं, मैं तो उत्थे जाके लाऊं।